उनको लेकर भी बड़ी अपडेट आ चुकी है। तो अगर आप यूपी के किसी भी जिले गांव क्षेत्र में रहते हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, कमेंट करके जरूर बताना कि आप यूपी में कहां पर रहते हैं। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश में ऐसी बरसात शुरू हुई कि कई क्षेत्रों में गर्मी जो है यहां पर टाई टाई फुश हो गई, क्योंकि गर्मी दोस्तों यहां पर देखने को नहीं मिली। कई जिलों में 65 जिलों में बारिश के साथ बिजली गिरने के साथ अलर्ट है। 40 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चल सकती है। बीते 24 घंटों में 7 जिलों में बरसात हुई, जिससे सबसे ज्यादा दोस्तों 10.3 मिलीमीटर बारिश जो है महाराजगंज में दर्ज की गई। बारिश के कारण औसत तापमान 2 से 3 डिग्री